तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो आइए आज देखते हैं यहाँ मिट्टी के ढेर पे ये बुलडोज़र बाबा ने दो दो ट्रक भरने के लिए लगा रखे हैं। पर देखो ये मिट्टी सही नहीं है, पता नहीं इसमें देखो कितने सारे मोटे मोटे पत्थर हैं। तो आइए चलो हम इनको देखते हैं और इसमें भरते हैं। लेकिन उससे पहले हमें देखते हैं, एक तो हमारे पास ये छोटा वाला रूबिकॉन ट्रक आया हुआ है, इसके अलावा एक बड़ा वाला डंपर। अरे डंपर वाले भैया इसको तो बंद करो। चलो ठीक है, इसको तो बंद कर लिया है। इसके बाद एक और डंपर आया था, पता नहीं वो किधर गया। ओ नो, ये रहा। चलो इसको भी लाते हैं और इसको भी लाइन में लगाते हैं। पर ये क्या, ओ नो, बुलडोज़र ने तो ट्रक को ही नीचे ले लिया। चलो सबसे पहले हम इस बुलडोज़र को उठाते हैं। ढन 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 पिपी, वाह, ये देखिए बच्चों, चलो इसको हमने उठा दिया है। चलो इस वाले को हम यहीं पे लगा देते हैं, उसमें पत्थर जाएंगे, इन दोनों में मिट्टी जाएगी। ठीक है बच्चों, तो चलो आइए सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम इस वाले ट्रक में मिट्टी भरते हैं। धन पिपी, वाह, ये देखिए बच्चों कितना सुंदर नज़ारा है, कितना प्यारा प्यारा नज़ारा है। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले इसमें मिट्टी भरते हैं। ढन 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 पिपी, वाह, ये देखिए बच्चे लोगों, टिक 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 टिक। ओ नो, ये क्या, देखिए कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। ये लो बच्चे लोगों, देखिए आपकी पसंदीदा बुलडोज़र कितनी मिट्टी लेके जा रहा है। कितना प्यारा बुलडोज़र है बच्चों। तो चलो अब हम इसमें खाली कर देते हैं। ड्रन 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 ड्रन, वाह, ओ नो, ये तो ज़्यादा वो हो गया। चलो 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 चलो, टिक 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 टिक, ड्रन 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 ड्रन, पिपी पिपी, वाह, ये देखिए। चलो चलो चलो, इसको हमने भर दिया है और इसको मिट्टी को अंदर से जमा देते हैं। टिक टिक टिक, अरे अभी तो और मिट्टी आएगी पीछे। चलो इसमें और मिट्टी हम डाल देते हैं। टिक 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 टिक। तो ये लो दोस्तों, इसको हमने मिट्टी से बिल्कुल फुल भर दिया है और इसके ऊपर हम एक बड़ा पत्थर भी रख देते हैं। ड्रन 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 ड्रन, टिपी, वाह। तो देखिए कितना सुंदर नज़ारा है और कितना बड़ा हैवी पत्थर हम इसके ऊपर रखने जा रहे हैं। ये देखिए बुलडोज़र बाबा रुक ही नहीं पा रहा है। चलो डिग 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 डिग, कहीं ये पत्थर नीचे गिर गया तो क्या बात है दोस्तों। लो इस वाले ट्रक को, अरे भैया ट्रक को आगे लो, ट्रक को आगे लो, आगे लो भैया ट्रक को। चलो तो इस वाले ट्रक आगे लो भैया। ढन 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 ढन, ओ नो, ये क्या हो गया, देखो इसके नीचे तो ये पत्थर आ गया है। अब ये कैसे निकलेगा। चलो इसको हम हटाने की कोशिश करते हैं। टिक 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 टिक, अरे भैया, ओ नो, ये क्या, ये तो ये नहीं निकल पा रहा है। चलो इस वाले टायर के नीचे बुलडोज़र को लगा के इसको सीधा करते हैं और इसको निकाल देते हैं। ढन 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 ढन, पिपी, वाह। तो देखिए बच्चों लोगों, कितना शानदार नज़ारा है। टिक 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 टिक, ओ नो, ये क्या, ये देखिए बच्चे लोगों, टायर के नीचे कितनी जगह बन गई है। ये लो, टिक टिक, ओ नो, हमारा हाथी इतना ताकतवर है, देखो इसको उतार दिया है। चलो अब इस वाले ट्रक को हम खाली करके आते हैं चिंका के घर पे। चलो टिक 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 टिक, ढन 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 ढन, पीपी, वाह। तो देखिए दोस्तों, ये आ चुका है ट्रक। चलो अब दूसरे वाले ट्रक में पत्थर भर के ले चलते हैं। हम इन दोनों को एक साथ लेके चलेंगे। चलो टिक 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 टिक, बग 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 बग। अरे भैया ट्रक वाले भैया, आपको क्या लेना है, आप भी बताओ। आप बाद में लोगे, चलो ठीक है, आपको हटा देते हैं हम। टिक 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 टिक। चलो अब इस वाले बुलडोज़र ट्रक को लाते हैं हम। ढूंढ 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 ढूंढ, ओ नो, ये देखो ये फंस गया, ये बुलडोज़र किस में फंस गया। चलो चलो फिर भी हम इसको लेते हैं। टिक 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 टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, टिक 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 टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, पिपी, वाह, ये देखिए। और अब हम इसमें पत्थर भरते हैं बच्चे लोगों, आइए। चलो यहीं से शुरुआत करते हैं बच्चों। देखिए टिक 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 टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, ये लो, इसमें तो बहुत कम पत्थर आए हैं और ये तो ऊंचा भी है, ये तो इसमें नहीं आ पाएगा। चलो इसको हम यहाँ पे रैंप बनाते हैं। टिक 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 टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, यहाँ पे इसको उठा के रैंप बनाते हैं। फिर इधर इसको ट्रक को आगे लगा के और हम इसमें भरेंगे। टिक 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 टिक। चलो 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 बच्चे लोगों, इस मिट्टी को हम यहाँ पे डालते हैं और इसमें एक बड़ा हैवी रैंप बनाते हैं। टिक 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 टिक। चलो इस मिट्टी को अब हम जमा देते हैं। ढूंढ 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 ढूंढ, ट्रक वाले भैया आगे लो, टिक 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 टिक। चलो इसको यहाँ पे सीधा लगा दिया है। अब इसमें आराम से यहाँ से ये जाके भर सकता है। तो आइए हम इस इधर से पत्थर लेके आते हैं। चलिए टिक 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 टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, पीपी, वाह, ये देखिए नज़ारा। टिक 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 टिक। चलो चलो चलो, टिक टिक, ढूंढ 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 ढूंढ, पीपी, वाह, ये देखिए बच्चों, हमें रैंप बनाने के बाद में दिक्कत नहीं आई है।
और कितने सावधानी पूर्वक इसमें पत्थर भरे जा रहे हैं। चलो इसको हमें थोड़ा सा झटका में लगाना होगा, जब जाके ये पत्थर आएंगे इसमें। भ्रुम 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 टिक, वाह ये देखिए। चलो टिक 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 टिक। चलो अब दूसरा चक्कर लेके आते हैं। भ्रुम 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 भ्रुम। चलो अबे ये तो भरा ही नहीं है। चलो हाथ वाले हाथ से हम इसके अंदर भर देते हैं और फिर से इसको बैक लाते हैं। टिक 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 ढन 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 टिक। वाह ये देखिए नज़ारा बच्चे लोगों, इसमें तो बहुत सारे कंकर आएंगे, बहुत सारे पत्थर आएंगे। चलो फिर भी हम इसमें डाल देते हैं। टिक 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 टिक। चलो और फिर से बैक लेते हैं। ढन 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 ढन। वाह ये देखिए, ये देखिए। ओ नो ये भर गया देखो। वाह ये देखिए कितनी सुपर फास्ट। कभी कभी तो इसमें जोश आता है बच्चे लोगों। चलो टिक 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 टिक। उसने चिंका भैया ने आधा ट्रक ही मंगवाया है। चलो और भर लेते हैं हम इसमें थोड़ा सा, फिर इसको चिंका के घर पे लेके चलते हैं। टिक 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 टिक। चलो टिक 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 टिक। धुन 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 धुन। चलो ये लो। ओ नो ठीक है। चलो एक ट्रैक्टर में और बूढ़ा लेके चलते हैं चिंका के घर पे। बूढ़ा कम रहेगा। डिग डिग ढुन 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 ढुन। देखिए बच्चों लोगों ट्रैक्टर कैसे बैक होता है। ओ नो ये है पहाड़ों का राजा जॉन डियर। इसको कहीं पे भी आप चढ़ा सकते हो। देखो ढुन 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 ढुन। ये देखो, ये देखिए कैसे चढ़ता है। देखो अगर इस जगह ट्रक होता तो फंस जाता। चलो इसको भी हम यहीं पे लगा देते हैं और इसमें मोटे वाले पत्थर भर लेते हैं। चलो आइए। टिक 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 टिक। ढुन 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 ढुन। पिपी वाह ये देखिए। ओ नो ये तो बहुत ही बड़ा नुकसान हो गया। हमारी तो ट्रॉली खुल गई ट्रैक्टर से। ओ नो ये क्या हुआ। चलो चलो अरे इस पे वजन दो, वजन दो। ये लो। चलो इसको हमें उठा के डालना होगा दोस्तों, नहीं तो ये ट्रॉली इसमें से निकल जाएगी। चलो टिक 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 टिक। चलो ये इसमें डाल दिया है। एक बार और डाल देते हैं एक मोटे वाले पत्थर को। ओह नो ये क्या, ये तो फैल गया। इसमें तो नहीं जा पाएगा भैया। आपके ट्रैक्टर को उठाओ, हम इसी को लेके चलते हैं। तो ये लो दोस्तों, इसमें पत्थर आ गए हैं और इस वाले में मिट्टी आ गई है। चलो टिक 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 टिक। ओह नो अरे ये क्या, ये क्यों खोल रहे हो। चलो अब हम दोनों को लेके चलते हैं। ढन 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 ढन। चलो इस वाले, पहले इस वाले को लेके चलते हैं। टिक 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 टिक। ढन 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 ढन। ये पहुंच गया। अब इसके बाद बारी आती है इस वाले ट्रक वाले भैया की। टिक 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 टिक। ढन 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 ढन। ये लो। चलो टिक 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 टिक। वाह ये देखिए, तो चिंका भैया आपकी मिट्टी और आपके पत्थर आ चुके हैं। अब आप इन्हें खाली कर लीजिए और हमें हमारा किराया और हमें हमारा पैसा दे दीजिए। ये देखो चिंका के घर पे अभी भी गैस चूल्हा चल रहा है। ये चिंका भैया की नई कार है, हम आपको छुपके से दिखा रहे हैं। ठीक है बच्चों, बाय बाय टाटा वेलकम, बने रहिए हमारे वीडियो में।